अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक न्यू व्लॉग। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक होणगे, खैर खैरियत ना होणगे। अज का व्लॉग जेड़ा थोड़ा जिहा सीधा सीधा व्लॉग, गड्डी का थोड़ा जिहा कम कराना वो खावांगे ते कुछ खान पीन करांगे वो खावांगे। मेरे भैन भरा ठीक होणगे, उम्मीद करना ठीक होणगे। अल्लाह तुहानू ठीक रखे, खुश रखे, बात रखे। हम चलने शहर, तुहानू गड्डी का कम खाने थोड़े जे। One hour later. अच्छा यार, सर्विस स्टेशन से आ गए हैं, गड्डी धुआन लग गया। गड्डी धुआने के नाल तुहानू दिखाने आ। अच्छा यार, गड्डी धुआ लीए ते हुण गड्डी का काम कराने ते नाल तुहानू खाने। चलो आइयो। A few moments later. यार गड्डी का काम शाम करा लिया, सलेंसर का थोड़ा जिहा काम सी, बफर टुटी सी, वो सही कराने लग गया। बहाने तुहानू अल्लाह खैर करे।
ਚ ਯਾਰ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੋਗ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਹੋਏਗਾ। ਜੇ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਹੋਏ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਕੇ ਜਾਇਓ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ, ਖੁਸ਼ ਰਹੋ। ਓਕੇ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਮਿਲਾਂਗੇ ਨੈਕਸਟ ਵਲੋਗ 'ਚ।